बाकी तुसीं यार मौसम चेक करो बाहर -35 डिग्री राइट ना होया पिया वा ते बस इसे -35 नहीं साढ़े गोडे लगाने राती बैटरी रिमूव करांगे जी क्योंकि रात को हो जाना वा -40 डिग्री सो इस करके बैटरी रिमूव करके अंदर रख लांगे। हाँ जी बैटरी मित्र प्यारे हो संद पत्ते अगे जिदा दसिया सीगा दसांगे भी अपने को सारे ही होंगे आ टूल्स का नहीं मैं विसाख खांदा तो चेक करो तुसीं मेरा कलैक्शन नॉट परफेक्ट बट समथिंग टू स्टार्ट राइट। कुछ कटूल इत्थे डिगे भी पे जिदा हो गए इन्हां दी हुण लोड़ आ। चल भी सज्जना एक गई दूसरी बारी पलास ले लिया जी असीं फड़ांगे पलास ते पलास ना खोल के ते ਇਹਦਾ ਵੈਸੇ बैटरी ब्लैंकेट ਆ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋਣੇ ਆ बैटरी ब्लैंकेट है जी मैं ਲਈ ਹੋਈ ਆ ਪਲੱਗ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਕੋਈ ਦੂਜੇ ਦਾ ਤੇ ਉਹ ਲਾ ਦੂੰਗਾ। ਚੱਲ ਵੀ ਮਿੱਤਰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਉਹ ਢਿੱਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। लो जी बैटरी लईए मित्रों ने कढ़ देख सकते हो तुम इत्थे रखांगे इन्हें समान के नाल ते करके मित्रों ने बंद डालने जी बस बैटरी रख दी जाके अंदर। आज जी गड्डी लगी आ सौदा साढ़े किले का इन्हें अंदर रखांगे रख के फिर तुम मौसम विखाना बैर कर किदा सारा कुछ डन हो गया। बैटरी मैं तां कड्ढी क्योंकि तुहानूं जिद्दां मैं अगे दस्सिया ठंड हो जानी -40 डिग्री हो जाना बाहर रात तो मेरे को प्लग इन नहीं है ब्लैंकेट जरूर हैगी आ बट मैं ब्लैंकेट पर भरोसा जा नहीं करना सो इस करके तो इदा ही फॉलो करते रहो तुहानूं होर ठंडा ठंडा जिहा कंटेंट विखांदे रहांगे अगली बारी मिलते हैं जी। थैंक यू सो मच।